जबकि मैं जो मॉडल लेके आया हूँ वो है सैमसंग का मॉडल G611। आज हम इसको जो है वो डिसेंबल करने वाले हैं। तो जिन भाई को हमारी ये वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक लाजमी कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह की मज़ीद जो है वीडियो वगैरह आप तक पहुँचते हैं, आपसे बात वगैरह करते हैं। तो लेट्स सी जल्दी से मैं आपको डिसेंबल करके मुकम्मल जो है आपको मैं बता देता हूँ कि आपने जो है पैनल वगैरह हम तो इसका पैनल चेंज करेंगे, लेकिन मैं आपको मुकम्मल डिसेंबल करने का तरीका बता देता हूँ। तो लेट्स सी स्टार्ट। तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरे पास फ़ोन है। यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन इसकी ऑन हो गई है, लेकिन ये है कि टूटी हुई है स्क्रीन। अगले हफ्ते फिर यार महंगी हो गई थी कुड़िए भी तां नहीं लभदी भी उनके तो 300-350 के लगभग हुई होनी। वो यहाँ पर हम जो है वो इसको रिमूव कर लेते हैं। ये इसको पानी वगैरह या नमी वगैरह लग गई है, जिसकी वजह से जो इसके मीडिया में पानी चला गया, इसकी वजह से ये काम करना छोड़ गया। तो इसे हम जो है अच्छी तरह से क्लीन वगैरह कर लेते हैं यहाँ से। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर जो हम अच्छी तरह से क्लीन वगैरह कर लेते हैं। तो काफ़ी भाई जो है वो इसे क्या करते हैं, अच्छी तरह से क्लीन नहीं करते, जिसकी वजह से इसका ये मसला आता है, इसकी फिटिंग नहीं होती।
यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर जो हम अच्छी तरह से क्लीन वगैरह कर लेते हैं।